अस्सलाम वालेकुम। ये E5 का एरर इस पीसीबी में उस वक्त आता है जब ये पीसीबी आउटडोर इंडोर कम्युनिकेशन ना करे। बाकी इसमें ये आप कह सकते हैं कि 90% जो इसमें फॉल्ट होता है आउटडोर वाली पीसीबी में, लेकिन इसमें भी फॉल्ट आ सकता है। ये कोई बड़ी बात नहीं, इसमें भी आ सकता है। लेकिन आम मैकेनिक ये है कि आउटडोर पीसीबी ले हैं, इसमें भी आता है बाई फॉल्ट। ये देखें, इसके कम्युनिकेशन जो लगे हुए हैं ये वाले कपलर ये खराब हो जाते हैं। जब ये कपलर वगैरह खराब हो जाते हैं तो इसलिए भी इसमें एरर आ जाए, कोई रेजिस्टेंस वगैरह या इसका जो आईसी होता है माइक्रो प्रोसेसर नीचे लगा होता है, ये देखें ये ऑपरेटिंग में मसला आ जाए तब भी इसमें ये एरर आ जाता है। तो इसमें आप देख सकते हैं कि मुकम्मल ये हो सकता है कि इसमें E5 का एरर आ जाए, लेकिन ये किस तरह सॉल्व करना है, किस तरह रिपेयर करना है, तो ये आपको मेरे दूसरे चैनल पे विजिट करना पड़ेगा। इसकी डिटेल वीडियो पड़ी है बाबर HVACR पे, बाबर इलेक्ट्रॉनिक्स है, उस पे आप जाके मुकम्मल विजिट करें, देखें और आपको ये चीज समझ आ जाएगी कि आपने ये किस तरीके से इसको रिपेयर करना है, क्या करना है। अगर आपको ये रिपेयरिंग नहीं आती, आप सीखने के शौकीन है, चाहत है आपको कि मैं सीखूं या आपको ये चाहते हैं काम करूं, तो ये मेरा नंबर है, आप इस पर रब्ता करें मुझसे। आप कोर्स मंगा लें, फ्री ऑफ कास्ट है, कोई फीस नहीं, कोई पैसे नहीं उसके, आप ले लें और अपना काम शुरू करें, काम सीखें। बाकी को मसला मसला तो हमसे रब्ता कर सकते हैं। तो ये छोटी सी वीडियो थी, उम्मीद है कि आपको कुछ ना कुछ इसमें समझ आएगी, अच्छी लगी होगी। को खुदा हाफिज। अस्सलाम वालेकुम। हमने आपके लिए एक ये सिलसिला शुरू किया है कि जो मेरे भाई फ्रिज एसी का काम करते हैं, HVACR से मुंसलिक हैं काम से, उनको सबसे बड़ा अब मसला ये आ गया है कि वो पीसीबी उनके जो है काम में इंटर हो गई है। जो पीसीबी इंटर हो गई उससे ये हुआ है कि पीसीबी को रिपेयरिंग का उनको बड़ा मसले मसाइल है कि रिपेयरिंग इसको कैसे करें, फॉल्ट बन गया इसको कैसे ट्रेस सकते हैं, इसमें क्या मसला आ गया। तो ये मेरा सारा सेटअप आपके सामने लगा हुआ है। तो हमने एक कोर्स तैयार किया है जो आप भाइयों के लिए फ्री ऑफ कास्ट है, जिसके कोई फीस नहीं ले रहे हम किसी तरह का भी, और असरदार से हम ये काम कर रहे हैं पीसीबी रिपेयरिंग का। ये पार्ट्स हमारे पास सारे अवेल होते हैं हर तरह का, ये सारे पार्ट्स वगैरह हमारे। और ये देखें, ये एक बोर्ड होता है जो हम जिस पे काम करवाते हैं आपको, इस पे पूरे डायग्राम वगैरह सब कुछ हमारे पास होता है। तो इस पे ये आता है कि आपको समझाने में चीज की वर्किंग कैसे है, हर चीज जो है हम आपको एक एक जो चीज है वो अच्छे तरीके से आपको कवर करवा सकते हैं ये काम के लिए। और ये इसकी रिकॉर्डिंग, इसका काम मुकम्मल जो इस पे करवाते हैं वो हम ऑनलाइन जो क्लास होती है उसकी रिकॉर्डिंग हम आपको ये दे रहे हैं जो फ्री ऑफ कास्ट है। इसके मेन चीज है कि इसके पैसे नहीं है, कोई फीस नहीं हम चार्ज कर रहे कि फीस है, इसकी सिर्फ और सिर्फ जस्ट आपने कॉल करनी है और आपको ये कोर्स हमारा जो है हम प्रोवाइड आपको कर देंगे। और इससे ये चीज है कि आपको एक एक चीज हमारे पास मौजूद होती है, हर तरह का पार्ट, हर तरह का काम, हर तरह की चीज जो है हमारे पास अवेल है। और अगली चीज ये है कि जो हम इस पर रिकॉर्डिंग करते हैं, रिकॉर्डिंग इसकी मोबाइलों पे नहीं हो सकती। मोबाइल रिकॉर्डिंग का ये होता है कि मोबाइल पे रिकॉर्डिंग करेंगे तो एक तो उसका रिजल्ट नहीं होता। हमारा 8K रिजल्ट में हम करते हैं की रिकॉर्डिंग होती है, जो कि ये देख सकते हैं हम दुनिया का जदीद तरीन जो इस वक्त कैमरे आ रहे हैं वो हमारे पास होते हैं, इस पे हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। और जिसपे अभी कैमरे पर रिकॉर्डिंग हो रही है वो भी लेटेस्ट कैमरा है जिसपे हम इसकी आपको रिकॉर्डिंग दे रहे हैं, 8K की रिकॉर्डिंग होती है। इसका फायदा ये है आपके लिए, कोई डायग्राम होते हैं, कोई चीज होती है तो उसको आप बासानी चीज को देख सकते हैं ताकि आपको ये पता चल सके कि इसमें क्या मसले मसाइल है, किस तरह क्या है। तो ये नंबर है मेरा, ये नंबर है भाई मेरा। अगर किसी ने राब्ता करना हो इस नंबर पे आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं, ना कि आप मुझे कॉल करें। व्हाट्सएप पे कॉल नहीं करनी, इस नंबर पे करनी है। ये नहीं कि व्हाट्सएप पे कॉल करें, आप कहें कि व्हाट्सएप आपने उठाया नहीं है, इस पे ये कोई सिलसिला नहीं। तो शुक्रिया जी आपका वीडियो देखने का, खुदा हाफिज जी।